दोस्तों हमारे पास एक ऐसा सीसीटीवी कैमरा है जिसके अंदर मोशन ट्रैकिंग मोड है। अब वो मोड क्या क्या कर सकता है, कितना ज़्यादा यूजफुल है हमारे लिए, ये तो आपको देखने के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल कैमरे का नाम है स्मिच, इसी के अंदर मोशन ट्रैकिंग मोड है। लिंक हम डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देंगे आप लोगों को, और चलते हैं अपने काम की तरफ। दोस्तों वो वहाँ पर ऊपर रहा देखो हमारा कैमरा, और ये रहे हैं हम, और कैमरा देखिए जैसे हम मूवमेंट करेंगे वैसे कैमरा भी मूवमेंट करेगा। ओए लो इधर। अभी दोस्तों कैमरा सबको मतलब देख रहा है जो भी सीन चल रहा है। अब हम हल्का सा मूव करेंगे और देखेंगे क्या कैमरा मूव हो रहा है। देखिए तुरंत फ्रेम चेंज हो रहा है कैमरे का, और फिर से चेंज हुआ। तो जो भी चीज़ें मूव करेंगी उसको ये कैमरा जो है कैप्चर करके रखेगा। और इवन अगर हम यहाँ पर खड़े हैं तब यहाँ पर देखिए कैमरा कैप्चर कर रहा है। अब हम इसके पास में चले जाते हैं फिर भी ये कहीं ना कहीं घूम के हमको कैप्चर करने की कोशिश करेगा। कभी कभी दिक्कत भी हो जाती है, इतना ज़्यादा महंगा नहीं है, इतना ज़्यादा सेंसर इसका स्ट्रॉन्ग नहीं है कि बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कैप्चर कर ले। पर हाँ मोशन ट्रैकिंग मोड है। और एक चीज़ और है, नाइट विजन है, तो ये अपने आप चलती लाइट के अंदर थोड़ा इसको अंधेरा जब फील होता है तो ये नाइट मोड में चला जाता है और तुरंत ही एक्सेस हो जाएगा नाइट मोड में, और ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर्स कर देता है। जैसे कि इस क्लिप के अंदर देखे दोस्तों सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट चल रहा है, सेम लाइट है, सेम बिल्कुल हमारा सीन बना हुआ है, कोई भी छेड़खानी नहीं कर रहा, कोई भी लाइट ऑन या ऑफ नहीं कर रहा है। और ऑटोमेटिकली अब जो है कैमरे ने अपने आप कलर्स जो है वो एडजस्ट कर लिए हैं, मतलब अपने आप सेट हो जाता है नाइट मोड में, और जब नॉर्मल मोड में आना होता है तो अपने आप एडजस्ट कर लेता है। और दोस्तों इस वाली क्लिप के अंदर देखिए हमारे जो भैया बैठे हुए नीचे यहाँ पर कुछ अपने कार्ड्स वगैरह संभाल रहे हैं, तो मैं मूवमेंट कर रहा हूँ पर मेरे ऊपर फोकस नहीं कर रहा, फोकस्ड वो वहां पर है जहाँ पर लेन देन की कुछ बातें चल रही हैं। अब जब मैं बाद में वापस आऊंगा तब वहां पर फोकस कर रहा है, वो जितना उनको हिलना था वो हिल चुके थे, अब वो साइलेंटली बैठे हैं तो इसलिए मेरे ऊपर फोकस रखा हुआ है, और जो भी मूवमेंट है उसके ऊपर ये ध्यान देगा। इस क्लिप में देखिए दोस्तों हम भी मोशन कर रहे हैं, फोन भी मोशन कर रहा है, जो भी चीज हमने भैया को दी तुरंत उसने कैप्चर किया कि क्या चीज हमने दी। इस तरीके से आप अपनी पेमेंट वगैरह सिक्योर कर सकते हैं। उसके बाद मैं जब चल के कैमरे के बिल्कुल बॉल के पास में आ गया, फिर भी कैमरा मूवमेंट कर रहा है, ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है कि मैं कहाँ पे जा रहा हूँ। आप देख पाएंगे कि कौन आया कौन गया, और ऑडियो जो है कभी कभी आ जाती है कभी कभी नहीं आती है, पर कैमरा जो है सिक्योरिटी अपनी पूरी तरीके से रखता है। आपको क्लिप के अंदर साफ साफ आप देख पाएंगे कि कौन आया कौन गया, और पूरी तरीके से पूरा रूम इसने कवर करके रखा हुआ है। फिलहाल हम हिलते रहना चाहिए ताकि आपको पता चले कि कितना मोशन ट्रैकिंग चल रहा है। भैया चल रहा है भाई, घूम ले। हाँ देखिए चल रहा है, थोड़ा थोड़ा मोशन ट्रैकिंग हो रही है। और दोस्तों कैमरे का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, परचेज लिंक। और हमने इसकी जो अनबॉक्सिंग है वो पहले से अपलोड कर रखी है। सेटअप कैसे होगा बहुत ही सिंपल है, इसकी एक एप्लीकेशन आती है, उसकी भी वीडियो हम पहले से अपलोड कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। सो डू वॉच दैट। एंड इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। टिल देन टेक केयर एंड गुड बाय।